असलम नाजरीन मैं हूँ आपका होस्ट कामरान रशमी और आप देख रहे हैं राइस पाकिस्तान मैं इतफाक़ से यहाँ से गुज़रा था सुहावा टू चकवाल रोड मैं अपने गांव जा रहा था तो रास्ते में मुझे एक बाबा जी मिले आई थिंक ओवर सिक्सटी उनकी एज है और साइकिल पर वो बच्चों की छोटी मोटी चीज़ें हैं पापड़ बिस्किट्स वगैरह बेचते हैं इतफाक़ से वो मुझे मिल गए थे मेरे पास माइक नहीं था तो आ, मैंने उनको कहा कि उनसे मैं मिला गपशप की और उनको मैंने कहा कि इन एक दिन मैं आपके पास हाज़िर रहूँगा और आपसे आपके बारे में मुत्लक जानूँगा और जान के इनशाला अगर कोई मैं आपकी किसी भी किस्म की अपने व्यूवर्स के थ्रू हेल्प करवा सका तो इन शह लाजमी करवाऊँगा तो आज मैं यहाँ पर आया हु तो मुझे वो बाबा जी मिले हैं तो उनसे मिलते हैं और गपशप करते हैं और जानते हैं कि इतने सालों से वो साइकिल पर पापड़ बेच रहे हैं बच्चों के गांव गांव देहात देहात तो उनकी लाइफ किस तरह गुजर रही है इंतहाई बुरे हालात हैं उनके चलें मिलते हैं उनसे गपशप करते हैं और जानते हैं उनके हालात नाजरीन ये आ, अंकल आ गए हैं इनसे गपशप करते हैं और इनसे जानते हैं इनके हालात अस्सलाम वालेकुम अंकल अंकल आपका नाम क्या है, अजीक है। आ, कितने साल हो गए अंकल बाईस चौबीस साल हो गए हैं यहाँ बाईस चौबीस साल से ऊपर हो गया तो आप बाईस चौबीस साल से साइकिल पर चीज़ें बेच रहे हैं जी बिल्कुल बिल्कुल लगातार तो कहाँ कहाँ जाते हैं ये चीज़ें पुरा बेच पूरा एरिया रोड करता पूरा एरिया कलश चक पेपराई पूरा एरिया रोड करता हूँ आपकी उम्र कितनी है उम्र तकरीबन अठारह साल होगी जी अच्छा। अठारह साल जी तो आपके कोई बच्चे नहीं हैं बच्चे नहीं हैं बेटा नहीं है नहीं और बेटिया दो उनकी शादी होगी नहीं कोई नहीं हुई नहीं है जी नहीं हुई है तो आप कितना कमा लेते हैं अंकल चार पाँच सौ बापर में वजह से आती है मुझे बताइए वजह से आती है चार सौ पाँच गुजरता है गुजारा हो जाता है गुजारा कर लेते हैं क्या करें गुजारा तो करना पड़ता है आपकी अपनी रिहाइश कहाँ पर है चौक अम्ब है ये जो ढोक हम्ब है ये अगर आप सुहावा मोड़ से आए ना चकवाल की तरफ चकवाल रोड पे तो ये रास्ते में आता है तकरीबन कोई अठारह उन्नीस किलोमीटर ढोकाम तो सुबह सात से निकलता हूँ शाम को शाम चार बजे मैं डोक पहुँचता हूँ सुबह सात से निकलता हूँ घर से डोकाम से तो शाम को सात बजे तक मैं बाहर रहता हूँ तो सुबह निकलते हैं और शाम को वापस जाते हैं, जाते हैं। तो, तो, तो आप के, के हालात वो तो जाहिर है मुझे नज़र आ रहे हैं अगर नाजरीन इनके ये नाजरीन एक तो मैं आपको बात क्लियर कर दूँ ये कोई प्लांटेड प्रोग्राम नहीं है आज का मेरा इस प्रोग्राम को करने का मकसद ये था ये प्लांटेड नहीं है मैंने इन बाबा जी से पूछा है कि ये कितने पढ़े हुए हैं बाबा जी कितना पढ़े हुए हैं नाइन्थ जमा तक पढ़े हुए हैं नाजरीन आप देख सकते हैं अगर दानिश मेरे कैमरा मैन इनके ज़रा ख़द ख़्याल पर थोड़ी सी नज़र घुमाएँ इनके शूज़ पर जूम करके मुझे इनको दिखाएँ ज़रा इनके पैरों की आप नाजरीन हालत देख सकते हैं इनके कपड़ों की हालत देख सकते हैं इस तरह लगता है जैसे पता नहीं कितने दिनों से इन्होंने कपड़े भी चेंज नहीं किए तो ये हमारे माशरे का अलमिया है अनफॉर्चुनेटली कि हम लोगों ने एक दूसरे की मदद करना छोड़ दी है अब ये अड़सठ साठ साल की उम्र के ये बुज़ुर्ग हैं तो मैं तो अपने जितने भी मुख्य हजरात हैं उनसे ये रिक्वेस्ट करूँगा कि इनकी इन बुज़ुर्गों की मदद की जाए ताकि ये अड़सठ साल की उम्र में इस तरह से जिस ये मेहनत कर रहे हैं अपने घर वालों का अपनी बेटियों का पेट पाल रहे हैं तो वो उनसे इनको थोड़ी सी मदद मिले और ये थोड़ा ज़िंदगी इनकी आसान हो आप इनकी हालत देख सकते हैं किस तरह से इनकी हालत है मैं किसी की दिल आज़ारी नहीं करना चाहता इनकी ये कंडीशन दिखा के दिखा के और ना ही मैं कोई अपनी चैनल की रेटिंग बढ़वाना चाहता हूँ इसका बिल्कुल भी ये मकसद नहीं है और ना ही प्लीज़ आपको इस तरह, आप इस तरह से समझिएगा मुझे इनके ऊपर स्टोरी बनाने का मकसद मेरा सिर्फ ये था कि इस एज में भी ये हमारे बुज़ुर्ग मेहनत कर रहे हैं और मैं तो बल्कि हुकूमत से भी ये रिक्वेस्ट करूँगा इमरान खान साहब की हकूमत है और माशाल्लाह जिस तरह से वो बुज़ुर्गों और ग़रीबों की मदद कर रहे हैं और जिस तरह से उनकी पॉलिसीज़ हैं मैं तो रिक्वेस्ट करूँगा कि वो इन बुज़ुर्गों की भी मदद करें हमारे अगर गवर्नमेंट के कुछ ऑफिशल ये चैनल देख रहे हैं मेरा ये प्रोग्राम देख रहे हैं या जो मुखिर हज़रा ये प्रोग्राम देख रहे हैं तो प्लीज़ इनकी हेल्प करें इनकी मदद करें आप मुझसे रबता करें आप डायरेक्टली आके इनको पैसे दें मुझे ना दें मेरे हाथ में ना रखें आप डायरेक्टली इनको दे दें ताकि ये कोई अपना छोटी मोटी कोई दुकान डाल लें कोई ऐसा ठिया डाल लें क्योंकि अब पाँच सौ रुपये डेली की ये दिहाड़ी लगाते हैं इन्होंने अपने घर का खर्चा चलाना है पाँच सौ रुपये आया आपको भी पता है आजकल के दौर में महंगाई का दौर है पाँच सौ में क्या बनता है अंकल आपका सिस्टम किस तरह चल रहा है वैसे तो मुश्किल मुझे ही पता है बहुत होगी तो क्या कर रहे हैं ये पर गुजार कर रहे हैं क्या करें क्या पाँच रुपये गुजार कर रहे हैं क्या गुजारा कर कुछ नहीं हो सकता तो आप चाहते हैं कि आप भी आराम करें क्योंकि अड़सठ साल की उम्र में तो हर बंदा चाहता है आराम, को था, आराम था मैं गाई, मैं गाई तो कर आराम तो महंगाई महंगाई तो उन्होंने इससे की है कि ना कि दम कर दिया हर बंदे का कोई गरीब मैं जब आपको कह रहा हूँ कोई गरीब जीने का आशा रखता ही नहीं है इतनी महंगाई उन्होंने की है खास खासकर इमरान साहब ने इसे पहले हुकूमतों ने देखी है लेकिन अठार साहब में ये देखी है महंगाई कि इस इमरान साहब ने इतनी महंगाई की है कि नाक में दम कर दिया यार बंदे का गरीब अमीर भी अभी ओढ़ रहे हैं गरीब दूर रह गए अमीर भी अभी हो रहे हैं इमरान साहब को खुद पता है इमरान साहब क्या करे क्योंकि तो कंट्रोल से बार बात हो गई है ठीक है तो अंकल आप कुछ कहना चाहेंगे मेरे नाजरीन को कुछ बोलना चाहेंगे कोई अपील किसी किस्म की आप करना चाहे मैंने तो कर दी अपील में बार बार अभी कर दो तो, पैसा मिले तो ना आप कोई दुकान डालना चाहते हैं कोई भी काम करेगा पैसा तो मिले ना पैसा से ही नहीं है को दिल करते हैं को पैसा से को दिल करते ही नहीं को पैसा से निकले। जे। ठीक है जी ठीक है ठीक है अंकल थैंक यू सो मच अगर कोई किसी ने मेरी किसी मुख्य बंदे ने मदद की तो अभी भी ये नाजीन कह रहे थे मुझे कि मैंने जाना है अपनी मजदूरी पे क्योंकि मैं नहीं निकलूंगा कहीं पर भाग दौड़ नहीं करूँगा तो मेरे घर का ख़र्चा नहीं चलता ठीक है तो मैं अपने सारे नाजरन से यही कहना चाहूँगा कि आप प्लीज़ इनकी मदद करें और आप मुझसे रबा कर लें मुझसे रब्ता कर सकते हैं आप ठीक है मैं मुझे पैसे ना दें जैसे मैंने आपको पहले कहा मुझे पैसे ना दें आप मुझसे रबता करें मैं आपको इनके पास लेके जाऊंगा लेके आऊंगा और आप ख़ुद इनके हालात देख लें मैंने भी इनका घर नहीं देखा सच्ची जो बात है क्योंकि उनकी इस वक्त की कंडीशन देख के मुझे अंदाज़ा हो रहा है कि वो कितनी मुश्किल से ज़िंदगी गुजार रहे होंगे आजकल के दौर में इतनी महंगाई के दौर में पाँच सौ से गुजारा नहीं होता तो प्लीज़ मेरी आप सबसे ये रिक्वेस्ट है कि जो जितना दे सकता है वो मदद करें इनकी बुज़ुर्गों की और दुआएं लें और अपनी आखरत संवारें तो नाजरीन मैं आपसे लेता हूँ इजाज़त उम्मीद करता हूँ कि आपको मेरा ये आज का प्रोग्राम अच्छा लगा होगा ये जस्ट मैं आपको फिर ये कहता हूँ अल्लाह को हाजिर नाज़िर जान के मैंने इनके ऊपर ये प्रोग्राम बनाया है मेरा इसमें कोई भी किसी भी किस्म की कोई लालच नहीं है ना ही कोई मेरा इसमें कोई फ़ायदा है कि मैं इस तरह की स्टोरी आपको दिखा के कोई अपनी यूट्यूब की रेटिंग बढ़वा दूँ तो प्लीज़ इनकी हेल्प करें मदद करें आपसे लेता हूँ इजाज़त इन नेक्स्ट वीडियो में आपके साथ हाज़िर रहूँगा एक नई स्टोरी और एक नई जगह और एक नए लोगों के साथ थैंक यू सो मच अल्लाह हाफिज़